क्या नाम है आपका? जी, मेरा नाम हिमांशु अग्रवाल है और मैं हनुमान रोड गनगर का निवासी हूँ। अभी असकमात एक धमाका हुआ, तेज़ धमाका, जिससे हमारी पूरी दुकान हिल गई। हम पूरे हिल गए, दुकान का सामान सारा गिर गया, डिब्बे विब्बे सब गिर गए। शटर भी पूरा हिल गया है और आसपास से क्षेत्रों के लोगों में भय व्याप्त हो गया है। अभी कुछ दिन पूर्व, 4 दिन पूर्व वैसा ही एक धमाका हुआ था, जिससे सभी लोग भयभीत हो गए थे। ये चर्चाएं हुई थी, ये धमाका कैसे हुआ, क्यों हुआ, लेकिन कारण का कोई ज्ञात नहीं हुआ। आज फिर जो धमाका हुआ वो उससे भी तीव्र गति का था। ऐसा लगा कि भूकंप आ गया है, लेकिन भूकंप नहीं था, वो तेज़ धमाका था। पूरी दुकान हिल गई, पूरे शटर हिल गया, पूरे सारा सामान है ना, आप देख रहे हैं कैसे सब सामान नीचे गिर गया। क्या नाम है आपका? मेरा नाम दुष्यंत तिवारी है। ये अभी आवाज़ हुई थी बहुत तेज़। भाई जब जी आवाज़ 4 दिन पहले भी हुई थी और आज 2:15 पर मैंने फटाफट अपना मोबाइल निकाल के देखा। ये इतनी भयंकर आवाज़ थी कि एकदम मैं रोड पे चल रहा था, दहल गया। मेरे हाथ में मेरी बेटी भी थी। बच्चे एकदम डरप गए कि पापा एकदम ये क्या हुआ। ये समझ में नहीं आ रहा है कि किस चीज़ की आवाज़ है, ये तो पता ही नहीं। ऊपर एकदम आकाशीय इतनी भयंकर आवाज़ होती है कि आदमी भयभीत हो जाता है कि ये हुआ क्या है। विशाल मोहन यादव नाम है मेरा, हनुमान रोड निवासी हूँ। पत्रकार महोदय, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, विगत कुछ दिनों से ऐसा हुआ है कि आज दूसरी बार ऐसा धमाका हुआ है जो आदमी समझ नहीं पा रहा है कि आखिर ये क्या है। और धमाके की तीव्रता ऐसी होती है कि आदमी दहशत में आ जाता है, सामान हिल जाता है और लोगों को लगता है कि हमारे बगल में हुआ, जबकि वो धमाका उसने पर पता चलता है कि आसपास कहीं हुआ ही नहीं है। तो लोगों में दहशत का माहौल है और वो असमंजस में है कि आखिर ये है क्या है, असल में हुआ क्या है। अभी माहौल चल रहा है अमेरिका और इराक के बीच में युद्ध का, तो लोगों के मन में आशंका ऐसी भी आती है कि उस युद्ध का या उस संक्रांत या विश्व युद्ध का कोई संक्रांत है या कुछ उसका भी उसमें कुछ हो सकता है। तो इसलिए लोग असमंजस में पूरी तरह।